পাহাড় সমস্যা স্থায়ী রাজনৈতিক সমাধান এবং এগারোটি জনজাতিকে তপশিলি উপজাতির মর্যাদা দিতে ব্যর্থতার অভিযোগ এনে বিজেপির বিরুদ্ধে পাহাড় জুড়ে পোস্টারিং করল হামরো পার্টি রবিবার দার্জিলিং কার্শিয়াং কালিম্পং এবং মিনিকে পোস্টার সাঁটা হয় সেখানে বিজেপির পাশাপাশি এখানকার সাংসদ রাজু বিষ্টের বিরুদ্ধেও পাহাড়বাসীকে ধোঁকা দেওয়ার অভিযোগ তোলা হয়েছে হামরো পার্টির তরফে জানানো হয়েছে গত লোকসভা নির্বাচনের আগে বিজেপি ইস্তাহারে ঘোষণা করেছিল পাহাড়ের দীর্ঘদিনের দাবি মেনে স্থায়ী রাজনৈতিক সমাধান ও এগারোটি জনজাতিকে তপশিলি উপজাতির মর্যাদা দেওয়া হবে এছাড়াও সেই ইস্তাহারপত্রে চা শ্রমিকদের ন্যূনতম মজুরি লাগু করার প্রতিশ্রুতিও দিয়েছিল গেরুয়া শিবির টানা চার বছর অতিক্রান্ত হয়ে গেলেও এখনও সেই সব প্রতিশ্রুতি পালনে উদ্যোগ নেয়নি বিজেপি শাসিত কেন্দ্রীয় সরকার এরই প্রতিবাদ জানিয়ে পাহাড় জুড়ে পোস্টার সাটা হয়েছে इसका वजह क्या है कि जो आ, वैसे तो ये बहुत पुरानी मांग है हमारी पर भाजपा सरकार के संबंधित में शायद पंद्रह साल पंद्रह वर्ष हो चुका है हमारे कुछ मांग थे जैसे परमानेंट पॉलिटिकल सॉल्यूशन ये एक आ, ये एक कोइन किया गया आ, टर्म था फिर ग्यारह जन ग्यारह जात गोष्ठी को जनजाति में समावेश करने की एक मांग थी और फिर मिनिमम देखिए दार्जिलिंग पहाड़ चाय बगान के लिए प्रसिद्ध है और लगभग सत्तर परसेंट प्रतिशत यहाँ पे बगान वासी है और वहाँ पे काम करते हैं अभी तक आज के दिन तक मिनिमम वेज एक्ट वहाँ पे लागू नहीं हुआ है चाय बगानों में तो ये संकल्प पत्र में भाजपा ने 2019 में बोला था कि ये ये हम फुलफिल करेंगे आप लोगों की जो मांग है तो हम 15 साल से हम वेट ही कर रहे थे अभी तक हम प्रतीक्षा कर रहे थे पर आज जबकि भाजपा सरकार की ये सत्र का अंतिम दिन तक भी हमारी कोई भी मांग पूरा नहीं हुआ देखिए तीन राज्य में आंध्र प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर और फिर उड़ीसा में जनजाति के लिए उन लोगों को न्याय मिल चुका है वहाँ का राज्य के मानस के लिए पर हमें गोरखाओं को अभी तक ये न्याय से वंचित करके रखा है तो बस हम आज विरोध नहीं कर रहे ये एकदम सीधी बात है कि हम भाजपा के विरोध में नहीं है भाजपा के हम विरोध नहीं कर रहे हम बस प्रश्न कर रहे हैं कि अगर दूसरे राज्य को एक ही भारत वर्ष में दूसरे राज्य के जनजा जन जन जनता जनार्दन के लिए न्याय दे सकते हैं तो हमको क्यों नहीं और शायद हमारी मांग उन लोगों से पुरानी भी है तो हमें क्यों ऐसे प्रताड़ित कर रहे हैं यही हम आज प्रश्न कर रहे थे भाजपा सरकार को और देखिए 2014 के इलेक्शन में मोदी जी ने कहा था कि गोरखा का सपना मेरा सपना और ये सभी को पता है कि गोरखा का सपना है एक अलग राज्य गोरखाओं के लिए तो वो सपना आज तक सपना ही रह गया है तो उसी हम आज के दिन में हम प्रश्न कर रहे हैं कि वो सब वादों का क्या हुआ दार्जिलिंग थके मृणाल राणा रिपोर्ट उत्तर संवाद